नमस्कार प्रणाम। हम पूनम झा अहाँ सबके अपन चैनल पर स्वागत करे छी। तो चलू आई देखे छी कि भानस में की व्यंजन आई बन रहल छै। जिनका बच्चा होबा वाला रहे छै, बच्चा होबा के बाद ई चीज जरूर दै छै घर के लोग खाय के लेल। त ओना बिना अगर अहाँ के बच्चा नहीं होबा वाला छै तैयो ई बहुत निक लागे छै खाय में और बहुत ज्यादा टेस्टी लागे छै और ठंडा में मतलब खाए के चाहिए। अगर अहाँ के इम्यूनिटी कमजोर है त ई सब के लेल एक एक चम्मच तक खा लेबक चाहिए। कनी गरम रहे छै लेकिन अगर अहाँ के ज्यादा गरम नहीं बर्दाश्त है त आधा चम्मच ल लेब। त अदरक के की करे के एके लेल छील लिया, पहले छील के नीक से धो लिया आ धोला के बाद एहन छोट छोट टुकड़ा में काट लेब। छोट छोट टुकड़ा में अइला काटे के रहे छै कि एकरा बाद में पीसा के रहे छै। त आब अतः हम जीरा लेने छियै आ एकरा की करबै अभी हम बताबै छी। त कनी बीछ लेब, कंकर पाथर नहीं रहक चाहिए। बिछला के फटकला के बाद एकरा अहाँ मिक्सी जार में डाल दिया आ नीक से दरदरा दियो। कनी हल्का धूप में सुखावा के त सुखा लिया, भुजबै नहीं ओकरा। कच्चा जीरा के एहन पाउडर बनाकर राख लेबा के छै। आ फिर ओकरा की करबै एकटा बर्तन में डाल दिया आ अई में 2-3 गिलास पानी डाल के भिजा के धो देबै रात भर फूला के लेल। त फूलला के बाद हम बताबै छी ओकरा की करे के छै। अब अदरक अतः देखियो नीक से धो ले लिया। अब अदरक के सेहो अतः हम अपना सबके पीस लेबा के छै। त जत्ते अदरक छै कनी कनी डाल के एहन देखियो दोखरा पीस लेबा के छै, कनी मतलब कद्दूकस जका। त सब अदरक के या देखियो पीस ले लिया। आ नेक्स्ट डे जे छै से जीरा पाउडर सेहो, जीरा जे छै सेहो फूल के त तैयार छै। आब अपना सबके की करे के है, कनी खर्चा करे के छै। कनी घी के मात्रा बढ़ावा के छै। अगर घर में नहीं द रहल है, ओना जकरा बच्चा वाला छै ओकरा लेल त ई त बनबे करे छै, लेकिन अहाँ अपना लेल बनाबा चाहे छी त कनी घी के अतः खर्चा करे पड़त। 2 करछुल घी डाला के ओकरा पिघलावा के, ओई के बाद ओई में तेज पत्ता, जीरा और सौंफ ई हम डाल दिलिया। जीरा पहले डाल दिलिया, फिर सौंफ डाल दिए और फिर कनी मेथी और आई के बाद अजवाइन अतः डाल रहल छिए। ई सब डाल के एकरा भूजा के छै। त आई के बाद अतः ई जे छै मंगरेल छै इहो डाल के एकरा भूजा के। सब के मात्रा हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में द देब, अहाँ नीचा देख लेब। त ई सब के भूजा के जब तक सुनहरा सुगंध मतलब ई सब भूजैत रहब ने त एगो अलगे खुशबू आत घर में। त जे खुशबू आबा लागत तखन समझ लेब कि भुजा गेल छै, जरा नहीं देबै। ओई के बाद अई में जे छै से जीरा जे अपने सब भिगोने छलिए ने रात भर भिजा कर रखने चलिए से डाल कर भूजा के। फिर ओहो भुजा जात, जीरो भुजा जात। तई के बाद लास्ट में अई में डाला के छै अदरक, पीसल अदरक ओहो डाल कर नीक से भूजा के छै। अई के जे ई रेसिपी है ने, अई के मेन जे काज छै से भुजनाई। भूजा में आके कनी हाथ दुखा लागत त लेकिन स्वाद लास्ट में बहुत निक मिले वाला है। त अच्छा से भूजत रहियो मीडियम टू लो फ्लेम पर। आ नीक से भुजला के बाद एके खुशबू जे पूरा घर में आत से अलगे आत। बीच बीच में घी के जरूरत पड़त त घी में कंजूसी नहीं करबै, घी डालत रहबै। आ नीक से जखन अदरक सब सेहो भुजा जात सब किछ, ओई के बाद आई में आप गुड़ डालबै। त वीडियो के हम बहुत फास्ट क देने चलिए गला कि थारी में गुड़ चिपक गेल चले। त गुड़ो नीक से जखन या देखियो पिघल जात त एहन कलर काला कलर के भ जात। त अखनो एकरा मिलाबैत रह के आ जखन कनी गाढ़ होबा लागत तखन आई में ई हम सौंठ पाउडर डालने छिए। त सौंठ पाउडर कनी डालबै, फिर और मिलेबै। अब मिलाबैत रह के मिक्स केला के बाद धीरे धीरे देखबै ने कि गाढ़ होबा लागत ई। त जखन मतलब कनी कनी अहाँ के लागत कि गाढ़ भेल जाई छै तखन जाके गैस बंद करे के। या देखियो अतः पहले से कते गाढ़ भ गेल छै। त एना गाढ़ भ जात, ओई के बाद जाके गैस के बंद क देबा के। आ जखन बंद केला के बाद ई एकदम नीक से ठंडा भ जात ने त ई और गाढ़ हैत। अखन जते देखा रहल है त देखियो ठंडा भेला के बाद हैया ई एहन भ जात। और आई के चाही त अहाँ गोली बना के ध लिया, छोट छोट गोली, एक एकटा गोली रोज लेब।
या फिर एनाहितो कोनो प्लास्टिक के डब्बा में धो सकै छी। आधा चम्मच 1 चम्मच रोज खा सकै छी। तो अहूँ के घर में ये सब बनल हैत तो बतायब जरूर अहाँ के नीक लागैया कि नहीं। स्वाद में ही बहुत ज्यादा नीक लागे छै, हमरा खुद के नीक लागैया तो हम सेहो खा लै छी और ई हेल्थ के लेल सेहो बहुत नीक छै। तो केहन लागल जरूर बताब और अहाँ के घर में ई कोन तरीका से बनैया सेहो कमेंट में लिख के बताब हमरा जरूर। तो केहन लागल अहाँ के आइ के वीडियो जरूर बताब, कमेंट में वीडियो के लाइक करब, चैनल के शेयर जरूर करब, तखन बहुत लोग तक ई चैनल पहुंच पेतै और कनी सपोर्ट जरूर करियो। नया चैनल छै त कनी सपोर्ट के जरूरत छै अहाँ सबके। तो चलू मिले छी फिर अगला वीडियो में, तब तक के लेल अहाँ सब अपन ध्यान रखू, खुश रहू और खुशियां बांटैत रहू। धन्यवाद।